हेलो फ्रेंड्स, हमारा एक और पार्सल आ चुका है। चलो इसे करते हैं ओपन। ये देखिए, मैं इसे कर लेती हूँ ओपन। आज मैंने मंगाई है बहुत ही क्यूट सी मिनी पांडा लाइट। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही क्यूट सी लाइट है। ये सुपर क्यूट मिनी पांडा लाइट जो आपके कमरे को बना देगी और भी कोजी। ये छोटी सी पांडा लाइट लेकिन रात में देती है सॉफ्ट और पीसफुल लुक। अगर आपको रूम डेकोर पसंद है तो ये लाइट ज़रूर ट्राई करें प्लीज़। ये बहुत ही क्यूट है ये लाइट और आपके कमरे को बना देगी और भी पीसफुल। बहुत ही सुपर क्यूट लाइट है।